तो गाइस अभी हम लोग जू के अंदर मौजूद है, लखनऊ के जू। और यहाँ पे हम लोगों को दिखा है गिद्ध। पहली बार इतने बड़े बड़े गिद्ध देख रहा हूँ, वो भी पास से। तो चलिए दिखा रहे हैं, काफी अच्छा लग रहा है। जुनेद कैसा लग रहा है गिद्ध को देख? बहुत ही देखने में अच्छे लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं। शायद भूखे भी है, इन लोगों को खाना पीना नहीं दिया जा रहा है, ऐसा लग रहा है। बहुत सुस्त बैठे हैं, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। खैर कोई बात नहीं। ये 4-5 गिद्ध यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो काफी आज करीब से देख के जो है काफी अच्छा लग रहा है। इससे पहले छोटा सा मैंने देखा था अपने गांव की तरफ, लेकिन आज जू के अंदर जो इतने बड़े बड़े गिद्ध देख के